सतनाम श्री बाहे गुरु जी कृपा करो कृपा करो दीन के दाते कृपा करो दीन के दाते मेरा गुणी अब गुणी माटी का क्या तोहफे स्वामी मानस की गतिये सतनाम श्री वाहे भुलावा गु जिंदगी जे खिड़ी वेखनी पारिए बड़ी जागुरा।
ਗਲੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨਾਰੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਧੂਰੀਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇਖੜੀ ਵੇਖਣੀ ਪਾਲੀਏ ਬਰੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆਂ ਪਾਲੀਏ ਬਰੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆਂ
ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜੱਗ ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਸੁਣ ਬੰਦਿਆ ਵੱਜਦਾ ਨੀ ਰਤਾਂ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਰੱਬ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਲਿਖਿਆ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜੱਗ ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਸੁਣ ਬੰਦਿਆ ਵੱਜਦਾ ਨੀ ਰਤਾਂ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਰੱਬ ਤੇ ਪਕੜਿਆਣਾ ਆਖੇ ਇਸ ਦਰ ਤੋਂ ਜੀ ਪਕੜਿਆਣਾ ਆਖੇ ਇਸ ਦਰ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਲਾਵਾ ਗੂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇ ਖੜੀ ਵੇਖਣੀ ਪਾਲੀਏ ਪਰੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਕੂੜੀਆਂ ਪਾਲੀਏ ਪਰੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਕੂੜੀਆਂ ਪਾਲੀਏ ਪਰੀ ਤਾਂ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਕੂੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਸੰਦੇਸ਼ਕ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੇ ਪ੍ਰੇਰਕ ਮਾਨਵਤਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਕੀਰਤੀਆਂ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਦੁੱਤੀ ਗਾੜੀ ਹਾਰ ਬਾਣੀ ਦੇ ਭੰਡਾਰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸੱਚ ਦੇ ਚੰਦਰਮਾ ਹਿਰਦੇ ਰੂਪੀ ਸੁੱਕ ਚੁੱਕੇ ਸਰੋਵਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਜਲ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਨ ਵਾਲੇ ਗੁਲੇ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਰੌਸ਼ਨੇ ਚਿਰਾਗ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਾਹਰਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਸਾਗਰ ਚੌਂ ਕੁੰਟਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਰਬ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸ ਰਹੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲੇ ਗੁਲੇ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਰੌਸ਼ਨੇ ਚਿਰਾਗ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਾਹਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਸਾਗਰ ਕੁੱਲ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹਿਰਦੇ ਰੂਪੀ ਸੁੱਕ ਚੁੱਕੇ ਸਰੋਵਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਜਲ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਨ ਵਾਲੇ ਧੰਨ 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 ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਪਾਰ ਪਵਿੱਤਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਸਦਕਾ ਆਪ ਸਰਬ ਸੰਗਤ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਭਗਤੀ ਅਤੇ ਬੰਦਗੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਭਗਤੀ ਅਤੇ ਬੰਦਗੀ ਨੂੰ ਸਿਰ ਸਿੱਝਦਾ ਆਓ ਗੁਰੂ ਦਾਤਾ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ ਇੱਥੇ ਬੰਦਨਾ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਹੈ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇ ਖਿੜੀ ਵੇਖਣੀ ਪਾ ਲਈਏ ਪ੍ਰੀਤਾ ਗੁਰਾਂ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਹੈ ਇਸ਼ਕੇ ਮਜਾਜੀ ਤੇ ਇੱਕ ਹੈ ਇਸ਼ਕੇ ਹਕੀਕੀ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕੇ ਮਜਾਜੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਣਾਇਆ ਪਿਆ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ ਮਜਾਜੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਖੌਲ ਚ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾਕ ਚ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਭੋਲੇਪਣ ਚ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਹੈ ਇਸ਼ਕੇ ਹਕੀਕੀ ਤੇ ਹਕੀਕੀ ਦੇ ਅਰਥ ਫਾਰਸੀ ਦੇ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕ ਹੱਡਾਂ ਚ ਰਚ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕ ਹੱਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਚ ਜੇ ਨਿਕਲੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹ ਇਸ਼ਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਪਾਇਆ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਪਿਆਰੇ ਸਿਓ ਨੇ ਤਿਸ ਆਗੈ ਮਰ ਚੱਲੀ ਹੈ ਧ੍ਰਿਗ ਜੀਵਨ ਸੰਸਾਰ ਤੱਕ ਹੈ ਪਾਛੈ ਜੀਵਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਉਣਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਤਰਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਾ ਕਰਿਆ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਪਿਆਰੇ ਸਿਓ ਨੇ ਤਿਸ ਆਗੈ ਮਰ ਚੱਲੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮਰ ਜਾਇਆ ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਵਿਦਵਾਨ ਤੇ ਲੀਡਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਮਰਦੇ ਮਰਦਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲਾ ਹੈ ਵਿਦਵਾਨ ਤੇ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਮਰਿਆ ਕਰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਨਿਕਲਦਾ ਲੰਘਾਓ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਮਰਿਆ ਕਰਦੇ ਜਿਸ ਪਿਆਰੇ ਸਿਓ ਨੇ ਤਿਸ ਆਗਿਆ ਮਰ ਚੱਲੀ ਹੈ ਧ੍ਰਿਗ ਜੀਵਨ ਸੰਸਾਰ ਤੱਕ ਹੈ ਪਾਛਾ ਜੀਵਣਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਤ ਪਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰ ਗਿਆ ਔਰ ਜਿਹਦੀ ਐਡੀ ਕੁ ਡੂੰਘੀ ਪ੍ਰੀਤ ਹੋਵੇ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰਨੀ ਕਿਵੇਂ ਆ ਤੇ ਪ੍ਰੀਤ ਡੂੰਘੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਐਡੀ ਕੁ ਗੂੜੀ ਪ੍ਰੀਤ ਪੈ ਗਏ ਜੋ ਤੁਮ ਦੀਵਰਾ ਤੋ ਹਮ ਬਾਤੀ ਜੋ ਤੁਮ ਦੀਵਰਾ ਤੋ ਹਮ ਬਾਤੀ ਐ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਜੇ ਤੂੰ ਦੀਵਾ ਬਣਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਬੱਤੀ ਬਣੂੰਗਾ ਜੋ ਤੁਮ ਤੀਰਥ ਤੋ ਹਮ ਜਾਤੀ ਜੇ ਤੂੰ ਤੀਰਥ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਯਾਤਰੂ ਬਣੂੰਗਾ ਇੰਨੀ ਕੁ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਏਡਾ ਕੁ ਵਾਸਾ ਹੋ ਜੇ ਤੋਹੀ ਮੋਹੀ ਮੋਹੀ ਤੋਈ ਅੰਤਰ ਕੈਸਾ ਕਨਿਕ ਕਟਿਕ ਜਲ ਤਰੰਗ ਜੈਸਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਨਾ ਰਵੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚ ਫਰਕ ਉਦਣ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਜਿੱਦਣ ਬੰਦਾ ਚਿੱਤ ਸਿਮਰਨ ਕਰੋ ਨੈਣ ਅਵਿਲੋਕਨੋ ਸ਼ਰਵਣ ਬਾਣੀ ਸੁਜਸ ਪੂਰ ਰੱਖੋ ਮਨਸੋ ਮਧੁਕਰ ਕਰੋ ਚਰਨ ਹਿਰਦੈ ਧਰੋ ਰਸਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰਾਮ ਨਾਮ ਭਾਖੋ ਜਿਹੜਾ ਚੇਤਨਾ ਸਿਮਰ
सिमरन करेगा, चित सिमरन करो, नैन अविलोकनो, जेड़ा नैना दे नाल सिरप ते सिरप परमेश्वर देखेगा, चित सिमरन करो, नैन अविलोकनो, श्रवण बाणी सुजास पूर रखो, जेड़ा कन्ना ना सिरप ते सिरप उस परमेश्वर दे रब्बी गीत ते बाणी सुनेगा, सुजास रखो, मन सो मधुकर करो, चरण हिरदय धरो, जेड़ा अपना हिरदा परमेश्वर जी दे चरणा दे विच धर दवे, चरण हिरदय धरो, रसन अमृत राम नाम भाखो, भगत रघुदास जी महाराज कहिंदे कृपा कर मेरे ते, मैं अपनी जीव तो अमृती बोला, मैं अपनी जीव तो अमृती बोला, तेरा परमेश्वर नाम ही ध्यावा, तेरा अमृत नाम ही ध्यावा, ते जेड़ा इनू ध्यावदा ओदे बारे गुरु ग्रंथ साहिब मरदा की फैसला, ते जेड़ा इनू नहीं ध्यावदा ओदे बाबत गुरु ग्रंथ साहिब मरदा की फैसला। प्रीत अमृत परमेश्वर दा नाम जपण ना पैदा होनी है, सिमरन ना पैदा होनी है, जेड़ा इनू नहीं जपदा ओदे बारे गुरु ग्रंथ साहिब कहिंदे जो ना भजंते नारायण तिनका मैं ना करूं दर्शना, कहते शकल नहीं देखनी जे कदे रब नहीं सिमरिया, शकल ही नहीं देखनी, ते जेड़ा सिमरदा है 616 अंग गुरु ग्रंथ साहिब मरदा, यूअर नेम ओ ट्रांसेंडेंट लॉर्ड इज अ मिरेकल नेक्टर हूएवर मेडिटेट्स ऑन इट लाइव्स, अमृत नाम परमेश्वर तेरा जो सिमरै सो जीवै, जेड़ा परमेश्वर दे अमृत नाम नु सिमरूगा ओ जिउंदा रहूगा, जेड़ा नहीं सिमरदा ओ सतगुरु कहिंदे तुरदियां लाशां ने, आओ फतेह बुलाउणी है साडे घर दे विच, सिमरन दा पहला पड़ा है, जदों फतेह बुलाउणे आ दो बार वाहिगुरु दा जाप हुंदा है, सामने वाला जवाब दिंदा चार बार वाहिगुरु दा जाप हुंदा है, जिद्दण अमृत छकाया जांदा गिण के 17 बार फतेह बुलाउणी पैंदी आ, 34 वारी वाहिगुरु दा जाप हुंदा है, फतेह भुलदे जांदे आ, अज सिखां दे पुत सिखां दीआं धीआं, अज तां फतेह शॉर्ट कीती जा रही है, कोई फतेह बुलाउंदा वाह खालसा वाह फतेह, कई फतेह ऐ बुलाउंदे जिवें इट मारनी हुंदी मत च वाह खालसा वाह फतेह, कई WJKK पा के ते WJKF पा के कम सारी जांदे आ, कई ओह तों वी सियाणे निकल के ओह बाबा जज्जा खखा कक्का पा के ते बाबा जज्जा कक्का फफा पा के कम सारी जांदे आ। फतेह की चीज है? ये कोई धार्मिक रस्म नहीं है, अजीज दे बड़े सोहणे जे बचन है, वह कहिंदा फतेह विच है सिमरन दी बख्श सानू, फतेह वाहिगुरु विच मन टिका देवे, ये धुन है गुरु ते चेले वाली, बिरती गुरु दे चरणा विच ला देवे, जिहड़े जपदे ने फतेह नू मुख विचों, फतेह जीवन दा बल सखा देवे, सागर आ संगत विच आया ओहदा ही प्रवान हुंदा, की दा जिहड़ा गज के फतेह बुला देवे, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सब नो पहला धन्नवाद दियां धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दा, जिन्हां ने पई प्राप्त मानुख देहुरिया मनुखा जन्म दे के अपने दरबार दे चारां नूं ढाडी होण दा माण बख्शिया, धन्नवाद गुरु की संगत दा जिन्हां ने छोटी उम्र तों लै के हुण तक था सारा माण ते प्यार बख्शिया, धन्नवाद पंजाबी मां बोली दा जिने अपनी गोदी च जन्म दित्ता, अपनी गोदी च पाल पलोस के सिख इतिहास ते गुरबाणी दे प्रचार दी जिम्मेवारी साडे जुम्मे लाई है, कोटान कोट धन्नवाद साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दा, जिहड़े अपनी गोदी रोज खड़न दा ते रोज दबान लाउण दा बल बख्शे आ। एक सकेंट की बेनती करके आ जिहड़े दो ना लिखे आ, एक पहला प्रकाश पुरब ते दूसरा 550 साल श्री गुरु नानक देव महाराज दा, मैं बात पाउंदा जावांगा, तुसीं हुंगारा भरदे जायो, गुरु दाता बल बख्शे, एडा क सतगुरु संकल्प पैदा कर लैण जिथे जिथे तक स्पीकर की भी आवाज जाती है, कल्ले कल्ले दे दिल के अंदर सिखी का बूटा बीज हो जाए, जो हालात अज चलते पे है, लोड़ है कि सिखी का बूटा कल्ले कल्ले दे हिरदे दे विच बीजिया जाना चाहिए। दुनिया के तख्ते के उत्ते इस वक्त टॉप दियां 7000 बोलियां, उन्होंने 7000 बोलियां चो पंजाबी मां बोली 14वें नंबर ते आ पूरे वर्ल्ड दे विच, ते बहुते खुश ना जे होयो जे पंजाबी मां बोली 14वें नंबर ते आ, ते तुहाडे पंजाब च बसण वालिया करके नहीं है, जिहड़े बाहर तुरे फिरदे आ उन्हां करके है, पर ये पंजाबी मां बोली दे हालात की पैदा हो गए, क्योंकि आउंदे वक्त नूं 550 साल मनाया जाणा गुरु नानक देव महाराज दा, जिन्नियां 15 भगतां दीआं बाणियां ने ना, 15 भगत साहिबान दी जिन्नी भी बाणी सी उहनूं कनवर्ट कीता पंजाबी दे विच, नहीं तां उहनां दी बोली च लिख सकदे सी गुरु नानक देव महाराज नूं की सी, इहनूं पोंगरी कहा गया, इह ब्राह्मण दी पिट्टी बोली आ जिहनूं ब्राह्मण लवे नहीं लाउंदा, ते गुरु नानक देव महाराज हिक ना लागे ते सारा गुरु ग्रंथ साहिब महाराज पंजाबी दे विच लिख दित्ता, पर पंजाबी लई अलंबरदार जिहड़े सन उहनां दी बिपता इह बण गई, उहनां दे संकल्प यह बन गया जिहड़े पंजाब दे विच रहिंदे आ। पूरे 3 महीने पहला सुरजीत पात्र दा इक शेर आया, कहिंदा चीची करदियां चिड़ियां दा ते कल कल करदियां नदियां दा, छां छां करदे बिरखां दा, अपना कोई वखरा तराना हुंदा, ओ मैं दुनिया ते इहो जिहा मुल्क भी वेख्या जिथे बच्चियां नूं अपनी मां बोली बोलण ते जुर्माना हुंदा, इह दुनिया दे उत्ते बिपता बन गई भी जिहड़ा बच्चा पंजाब दा पंजाबी बोलेगा ना स्कूल च जाके, ते तुहाडे कोल पुछण दी लोड़ नहीं, तुहाडा
बच्चा बोल के दिखावे डोमिनो दे पच पंजाबी, तुहाडा बच्चा बोल के दिखावे बीसीएम केवीएम ग्रीनलैंड इंटरनेशनल च पंजाबी, तुहाडा बोल के दिखावे जोसफ दे विच पंजाबी, अगले 250 दी रसीद पा के डायरी च भेज दिया भी तुहाडा बच्चा देसी बोली बोलता साडे स्कूल दे विच आके। आओ गुरु दा तां बल बख्शे, नहीं तां ए एस दलेर ने कही आ इस बोली बारे गल, कहिंदा सिर ते चौर झुलदा इहदे पंज तख्तां दी राणी, दुनिया दियां बोलियां दे विच्चों कोई ना इस दी हाणी, सोने दी पालकी दे विच बैठे सोने दे दरबार, मात भाषा पंजाबी साडी करो इहदा सत्कार, इहदा जिद्दां बणदा हो सके सत्कार करिए। पहला प्रकाश पुरब 1 सितंबर 1604 नूं आया, तुहानूं भली भांत पता है, मैं उह विशा छूणा जिहड़ा अज तक प्रचारकां ने स्टेज दे उत्ते छूहिया नहीं। कागज कश्मीर ते ईरान तों मंगाए सतगुरू ने जदों बाणी लिखणी है, आ गल बड़े ध्यान नाल सुणिओ, कागज कश्मीर ते ईरान तो मंगाए सतगुरु जदों गुरु ग्रंथ साहिब दी बाणी लिखणी है, और बाणी लिख दित्ती गई, और ये सिख कौम दा तीजा नगर कीर्तन है, तीजा नगर कीर्तन गुरु ग्रंथ साहिब दी हजूरी च निकल लग्या। पहला नगर कीर्तन गुरु नानक दे मर ते भाई मरदाना जी कढ़िया, दूसरा नगर कीर्तन गुरु अमरदास सच्चे पातशाह कढ़िया, जिहड़ा बाणी च 1116 अंक ते शब्द दर्जा नाबण पुरब अबीच गुर सतगुर दर्श पिया जदों गुरु अमरदास सच्चे पातशाह ने प्रचारक दौरे कीते आ। आ तीजा नगर कीर्तन है कौम दा, पहला तीजा नगर कीर्तन पर गुरु ग्रंथ साहिब दी हजूरी दे विच पहला आदि भीड़ 975 अंक, रामसर दे कंडे तो दरबार साहब अमृतसर तक नगर कीर्तन जाना है, ते बाबा बुड्ढा साहब जी दे सिर दे उत्ते ए भीड़ रखी हुई है, बाबा बुड्ढा साहब ने प्रकाश करना है। और याद रखियो 1 सितंबर 1604 नूं जितन गुरु ग्रंथ साहिब दा पहला प्रकाश पुरब है, उदन कल्ला गुरु ग्रंथ साहिब दा प्रकाश पुरब नहीं, उदन ग्रंथी सिंह दा जन्म दिन है। ते ए भी गल अद्धियां नूं कौड़ी लगू ते अद्धियां नूं हजम आजूगी, हरेक गुरुद्वारे दे ग्रंथी नूं बाबा बुड्ढा साहिब जी दा औदा नहीं दे सकदे तुसीं। अज बड़ा घसमाण मचिया पिया, ये तां बाबे बुड्ढे दा औदा है, ये तां बाबे बुड्ढे दी गद्दी है, कुसे भी ग्रंथी नूं देख के कह दिंदे हो। हाँ वो तां शोभनीक है जिन्हें पिंड दे विच घट्टो घट 500 बंदा अमृत छका दिता पिंड दा, उहनूं तां कह सकदे हो भी बाबे बुड्ढे वाले औदे ते बैठा है, पर जिन्हूं 50 साल हो गए पिंड दे विच बैठा, कदे जपजी साहिब दे अर्थ नहीं करके बनाए ते डाली करके लंगर छक के ते सौं गया कमरे दे विच, उहनूं किवें कह दोगे भी ये बाबा बुड्ढा साहिब दा औदा, क्योंकि 5 पीढ़ियां तो बाद जाके एक ग्रंथी बनया, पूरियां 5 पीढ़ियां 5 पातशाहियां ने परखिया बाबा बुड्ढा साहब नूं भी तू किते आउंदे वक्त नूं डेरा तां नहीं बना लेगा, आउंदे वक्त नूं गुरु नानक साहब तो बाद तिलक लगदा है गुरगद्दी दा, गुरबाणी दीआं पोथियां पातशाहियां दी झोली दे विच पैंदियां रहियां, ना बाबा बुड्ढा साहब ने गुरु नानक साहब दा चोला सांभिया, ना बाबा बुड्ढा साहब ने खड़ावा सांभिया, बाबा बुड्ढा साहब ने पकड़ के शब्द रखिया जिहदे बारे गुरु नानक देव महाराज ने कहा सी भी शब्द गुरु सुरत धुन चेला। और यह भी गल याद रखियो, जे जे सिखां दा गुरु देह नहीं है, सिखां दा गुरु शब्द है, ते आ भी गल नाल ऐड कर लियो, जेड़ा सिख है फिर गुरु घर च देहधारी सिख भी नहीं, प्रवान जिहदी सुरती च शब्द बस गया वह सिख प्रवान है, सुरती सिख है, देहधारी सिख भी नहीं प्रवान, ते देहधारी गुरु भी नहीं प्रवान, एक गल नहीं है भी देहधारी गुरु नहीं प्रवान, देहधारी सिख भी नहीं प्रवान, जिहदी सुरती च शब्द ऐड होना है, जिहदी सुरती च शब्द जाके बसना वह सिख प्रवान है। कागज कश्मीर ते ईरान तो मंगाया, तीजा नगर कीर्तन निकलना है, ते जेड़ा विशा छूण लग्या तुसीं हैरान हो जाना भी आह भी विशा गुरु ग्रंथ साहिब दे विच लिखिया, आ भी गुरु ग्रंथ साहब एक गल कहन लगे आ, साडे को सोना सी सानू बेचना ना आया, लोकी तांबे ते बरक चढ़ा चढ़ा के बेच गए, साडे को सोना सी सानू बेचना ना आया, पर लोकी तांबे ते बरक चढ़ा चढ़ा के सोने दे बेच गए। वह विशा केड़ा है, 1116 अंक ते शब्द आउंदा नाबण पुरब अबीच गुर सतगुर दर्श पिया, उहदा चौथा पद है दुतिया जमन गए गुर गुर हर हर जपन किया, गुर अमरदास सच्चे पातशाह जमुना नदी के कंडे ते गए, जमुना दे कोल टोल टैक्स लग्या, अगाह जेड़ा पंजवा पदा ना सतगुरु सरस्वती नदी दे कोल गए, वो पंक्ति आ पंजवें पदे दी तृतीया सरसुरी गए, चलत कौतक पया गुरु अमरदास सच्चे पातशाह जमुना नदी दे कंडे ते टोल टैक्स लग्या, ए टोल टैक्स पार करा दिता गया, ते मुड़ के सिपाहियां नूं पुछदे ऐ एहलकार कर्मचारी आ ना जिहड़े टोल टैक्स दे, उहनां नूं सिपाही पुछदे आ कहिंदे ओए
आ बंदे रोके नहीं, इन्हों को टैक्स नहीं लिता, इन्हों को टोल टैक्स नहीं लिता सड़क का। कहते सरकारे दरबारे अकबर का हुक्म आया होया कि जिन्हें गुरु अमरदास का जब पला फड़ना ना, तो जिन्हें अज गुरु अमरदास सच्चे पातशाह के नाल जाना, अज सड़क का टोल टैक्स नहीं लगेगा। जमुना तो लंघा दिते गए, जदों सरस्वती नदी के कोल पहुंचे है तो सारे ही बगैर टैक्स तो बगैर टोल टैक्स तो पार होंदे जा रहे हैं। तो मुड़ के उन्हें कल्प के एडा उन्होंने दिल के भी बीज फुंगर गया सिखी का, जेड़े टोल टैक्स वाले सन उन्हें गोलका भन दतिया। जदों गोलका भन हुई तो सारी संगत निकल गई। आ हुण गल बड़े ध्यान दे नाल सुनियो भी सरस्वती नदी के उत्ते जिहड़ी जमुना तो अगे सरस्वती नदी आ ना, उहदी सड़क के उत्ते टोल टैक्स दियां गोलका भन्नियां गईयां। किहदियां? टोल टैक्स दियां गोलका भन्नियां गईयां। ते आ शब्द दे दो पदे 1116 अंक वाले जे किते सिखो तुसीं बाह कढ के प्रचारे हुंदे ना, ते भारत दा पता नहीं पंजाब दी धरती ते कोई टोल टैक्स ना हुंदा। पंजाब दी धरती दे उत्ते कोई टोल टैक्स ना हुंदा। जिहड़ा फलौर वाला टोल टैक्स ना जिहदी 175 रुपए परची है सारा नों महंगा इंडिया दे विच, उह जिद्दण दा खुल्लिया सरकार ने 588 करोड़ कमाया। 588 करोड़ जिद्दण दा खुल्लिया, 588 करोड़। 2015 दी जी पंजाब दी रिपोर्ट है। ते जे किते बाह कढ के आ गल प्रचारी हुंदी पंजाब च टोल टैक्स ना हुंदा, असी प्रचार ही नहीं सके। गुरु ग्रंथ साहिब मर्ज टोल टैक्स दे विरोधी है भी टोल टैक्स लगना नहीं चाहिए। गुरु अमरदास सच्चे पातशाह की हजूरी दे विच 1116 अंक ते शब्द दर्ज है टोल टैक्स दियां गोलकां भन्नियां गईयां गुरु अमरदास पातशाह ने आप भनवाईयां। असी किन्ना क इहनूं पढ़िया है गुरु ग्रंथ साहिब मर्ज नूं, दिल दे विच झाती मार के वेखियो। मैं तां इक्को गल कह के आ कविता लवाउण लग्गिया, गुरु ग्रंथ साहिब मर्ज ने हरेक विशे नूं छूहिया। जे किसी ने ट्रैफिक दे विच गड्डी चलाउणी आ ना, उह वी गुरु ग्रंथ साहिब मर्ज दसदे आ भी किवें चलाउणी आ। जिथे अवगट गलियां भीड़ियां तिथे हर हर मुक्त कराए, जिथे गलियां भीड़ियां मिल गईयां ना उत्थे हरि परमात्मा ने GPS बन के तैनूं गलियां भीड़ियां चों लंघाउणा। इह वी पंगती गुरु ग्रंथ साहिब मर्ज दर्ज है। कल्ला कल्ला विशा चोहिया सतगुरु सतगुरु गुरु अमरदास सच्चे पातशाह गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह। बस एक शायर दे वचन है, जेड़ा ये बाणी ना प्रीत पावेगा उहनूं अपने आप ज्ञान की प्राप्ति होवेगी। उहनूं लोड़ नहीं यूट्यूब देखण दी, उहनूं लोड़ नहीं किताबां पढ़न दी। जेड़ा गुरु ग्रंथ साहिब दी सिर्फ बाणी पढ़ गया ना, दिल ला के अर्था समेत उहनूं ब्रह्मांड का ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, उहनूं यूनीवर्सल का ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। और शायर दे बड़े सोहणे जे वचन है, उह कहिंदा जिहदे दिल विच वस गई इह बाणी, जिहदे दिल विच वस गई इह बाणी उह आरिआं दे दंदे भी तोड़ देवे। जिहदे दिल विच वस गई इह बाणी उह आरिआं दे दंदे भी तोड़ देवे। जिहदे दिल विच वस गई इह बाणी उह नेजिआं दे मूंह भी मोड़ देवे। जिहड़ा बसा गया दिल विच इह बाणी, बाणी उहनूं नाल परमात्मा जोड़ देवे। गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह की महिमा किन्नी क अपरंपार है दुनिया के उत्ते। आ मनजीत सिंह लुधियाने का पंथक ढाडी जत्था कविता राही दसन लगे भी गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह किस खजाने के मालिक है। कविता का कला कला अखर तुहाडे दिल दे विच धसदा जाना, काबले गौर अंदाज काबले गौर रचना श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की महिमा अपरंपार।
शब्द सलोका दे विच जोत है निरंकार दी सतगुर कला तार के अपना रूप बताया ना कोई बैरी नहीं बिगाना एदे नर उत्ते सचिया का होवे भला सरबत ना जावे नारा राया पातशाह नूं दिलों प्यार कीता सतगुरु ओहदे रहमता बरतांदे आ अज भी जे किते यकीन करोगे गुरु ग्रंथ साहिब तुहाडे घर दी बैल आ के आप पजाउणगे मेरे को संखेप सभा है मैं गुरु नानक देव मर दे इतिहास दे पत्रियां दे विचों दो कवितावां कह के समाप्ति करनी है कुजे च समुंदर बंद करावे सतगुरु अज भी जे किते यकीन करो गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह रब आ अज भी जे किते यकीन करो पंजाबी यूनिवर्सिटी लागे पटियाले लागे एक परिवार रहता बाजवा फैमिली उन्हां दे घरे एक बीबी ब्याह के आई उहदा नाम सुरेंद्र कौर ओह बाणी बड़ी पढ़दी है उहदा जिहड़ा सौरा परिवार है किसे डेरे नाल संबंध रखदा है नेती किते चार पंज महीनिया बाद कलेश कर चलदा भी साडे बाबे नूं जदों मर्जी फोन लाओ साडा बाबा आ जांदा है पांच छह महीनों बाद किते बीबी सुरेंद्र कौर कहती आप घरे गुरु ग्रंथ साहिब अमर का स्वरूप लेके आईए आप घरे सहज पाठ कराइए अखंड पाठ साहिब कराइए किसी बाणी का जाप करवाइए बोला सानू ढाडियां नू दुश्मनां दी भी बोली बोलनी पैंदी है ये बीबी सुरेंद्र कौर की सस दे बोल है जे किसी ने माड़ा चंगा कह रहा होगा बीबी सुरेंद्र कौर की सस नू क्यों मैनू ना क्यों कह लगी लिया तेरे बाबे नू सदना होवे बिछाउणा नवा बिछाओ चाननी अड्ड बिछाओ गदैले अड्ड बिछाओ चादरा अड्ड बिछाओ कमरा अड्ड धोवो कली अड्ड कराओ कड़ा प्रसाद अड्ड बनाओ काठी अड्ड सदो उन्हां दी सेवा अड्ड करो उन्हां नू बस्तर अड्ड दो राठी अड्ड लवाओ ढाडी अड्ड लवाओ लंगर अड्ड लाओ तेरे बाबे नू सदना होवे लखां दा खर्चा खड़ा हो जांदा बीबी सुरेंद्र कौर दे दिल च पै गई चीस उन्हें शाम नू रहरा साहब दे पाठ तों बाद अरदास कीती कहण लगी मैं नहीं करा खंड पाठ से मैं नहीं करा सहज पाठ से मैं नहीं करा किसी बाणी का जाप से मैं नहीं सदने कीर्तनिया ते पाठी जे सचमुच हाजर आ जाना उमें आ जा चढ़ के जिमें भाई मरदाने के घर का गेट जाके आप खड़काया ना जिमें बीबी बराई के घर का जाके गुरु अंगद साहब गेट आप खड़काया जिमें भाई गोविंदे के घर का गेट जाके गोविंदवाल साहब की धरती से आप खड़काया जिमें भाई हेमराज को चौथे पातशाह आप मिले ना जिमें भाई हेमे के घर का जाके गेट सतगुरु आप खड़काया जिमें गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह अपने सगे साधु के मकान का उद्घाटन कर लग्या गेट जाके आप खड़काया जिमें माई भागपरी दे कश्मीर की धरती से जाके गेट आप खड़काया ना जे सचमुच हाजर नाजर हो आज चढ़ के नित का कलेश नहीं जे चलूंगा सवेरे पटियाले की धरती के उत्ते मीह पैण लग्या नाल एक कॉन्वेंट स्कूल से बच्चों छुट्टी कर दी गई कॉन्वेंट स्कूल के गुरु ग्रंथ साहिब अमर का प्रकाश है रुमाले भेजन लगे कोठा चबारा चाहता सी उस कमरे का प्रिंसीपल से स्टाफ कट्ठा हो गया उन्होंने विचों एक कहता कहता सामने बाजवा फैमिली रही है बड़ा अमीर परिवार है तेरह कमरे नवे बने वेले पे है मैं भज के पुछ के आना भी गुरु ग्रंथ साहिब अमर का स्वरूप आने देने के नहीं उधरों मीह पैंता प्रिंसीपल कहता एडा कड़ा पागल होगा जरा गुरु ग्रंथ साहिब अमर का स्वरूप नहीं अपने घरे का आएगा उधर बीबी सुरेंद्र कौर सस की सताई अरदासा कर दी कहती ओ मैं जिमें भाई मरदाने को आया बीबी बराई को आया भाई गोइंदा को आया भाई हेमराज को आया भाई हेमे को आया भाई साईदास को आया म
माई भाग परी को आया वह अरदासा कर दी अखा च हंजू सतगुरु सच्चे पातशाह ने सिर के उत्ते तरपाल झुली मुड़ के शतर झुलिया चौर साहब होया घड़ियाल खड़की उधर बीबी सुरिंदर कौर चेते कर दिया बीबी सुरिंदर कौर के घर की बैल बजी बीबी सुरिंदर कौर ने गेट खोलिया सामने गुरु ग्रंथ साहब मर कह लगी मां मेरा बाबा आ गया तू आपके बाबे फोन ला ली भज के कई कमरे के नवा बिछा बिछाया गुरु ग्रंथ साहब का प्रकाश किया बीबी सुरिंदर कौर की सास तीन महीने फोन लाती रही बाबा नहीं आया तीन महीनों बाद बीबी सुरिंदर कौर लगी कह लगी मां मैं अमृत शकल चली हाँ कह लगी धीए कली ना जाई सारा परिवार अमृतारी है जे किसी ने यह ना भी ढाडी गप सुना गया मेरे उस्ताद ज्ञानी सरूप सिंह कड़ियाला जी को फोन नंबर है बीबी अज भी जाती संगरूर च बीबी अज भी जाती पटियाले की धरती के उत्ते पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाले लागे घर भाजपा फैमिली बीबी अज भी जाती मिल के असल तो गुरु ग्रंथ साहब ने आप बैल बजाई यकीन रखो रब है घर च आप आए रब की जे पैरोकारी की धन श्री गुरु नानक देव महाराज सच्चे पातशाह सवा अठवां साल है उदासी का आंध्र प्रदेश के एक जंगल पैदा वह जंगल का ना कजली वन जंगल कजली वन जंगल के सतगुरु पहुंचे है यह जंगल के ब्राह्मण वालों सताए लोग रहते हैं भील जाति के लोग रहते हैं इन्हों मैदानी इलाके वाले लोगों ने राक्षस कहना शुरू कर दिता यह पहाड़ों के बिच रेंदे वो जंगल है वो छोटे मोटे पहाड़ है और याद रखे मैदानी इलाके का जेड़ा भी बंदा जाता है एक तो पंजाबी कहते हैं ना भी तेन कच्चे खाजूगा सचमुच बंदा बढ़ के खा जाते हैं क्योंकि जिन्होंने ब्राह्मण की ईन नहीं मनी उन्होंने घर घाट तो परे कर दिया गया उन्होंने जिन्होंने ब्राह्मण की ईन नहीं मनी जिन्हें ब्राह्मण का कहा नहीं मनिया तो जेड़े मन गए उन्होंने शूद्र ठार दे दिता बस काजली वाल जंगल के बिच पहुंचे हैं सतगुरु गुरु नानक देव महाराज के भाई मरदाना जी के सवा अठवां साल है उदासी का पूरा गिन के सवा अठवां साल लग गया पहली उदासी पहला प्रचारक दौरा सवा अठ साल है सवा अठवां साल है इस प्रचारक दौरे अखीर के उत्ते है प्रचारक दौरा इस तो बाद सतगुरु पंजाब परतण है श्रीलंका का श्रीलंका जाके उस बाद सतगुरु ने वापस पंजाब की धरती के उत्ते परतण है सवा अठवां साल उदासी का पहले प्रचारक दौरे का सैकेंड लास्ट पड़ा है काजलीवर जंगल के भाई मरदाना जी कहते भुख लगी है कह लगे जेडे बंदे इतने रेंदे हैं ना उन्होंने भी कोई घर घाट नहीं है वह भी दरख्तों के उत्तों फल जा फ्रूट तोड़ के खा लेंगे फल खा लेंगे फुल खा लेंगे तू भलिया एक काम कर जे तेन भुख लगी है ना तो तू एक काम कर जा तू भी कुछ खाने छक लिया नाले मैनू लिया भी नाले आप छक लिया तोड़ लिया एक गल पर याद रखी जेडे इस इलाके के बंदे शिकारी बड़े तगड़े तीरअंदाज बड़े तगड़े याद रखी जे तेरे गल कोई बिपता आण के पै जी सतनाम का जाप जपना शुरू कर दी परमेश्वर को ध्याना शुरू कर दी मैं तेरे को आप पहुंच जावगा सतगुरु गुरु नानक देव महाराज भाई मरदाना जी को हदायत करके रोन लगे आ भी जा फल तो लिया दरख्त को तोड़ के जो शकल छकाउन मिलता इस जंगल के लै तो आ पर एक गल ए रख ये बच के जामी ये शिकारिया की शिकारगा है ये बड़े तगड़े तीर अंदाज है बंदा बढ़ के भुन के खा जाते हैं ये बंदा मार के पतीले च दिन के खाते हैं बच के रही किमें भाई मरदाना जी को गुरु नानक देव महाराज जान लगे हदायत कर लगे आ ढाडी करमजीत सिंह पिंड माड़े वाले ढाडी परमजीत सिंह राणमा सरंगी वाल गुरसेवक सिंह तरीके मजीत सिंह लुधियाने का पंथक ढाडी जत्था क्यों गया Come on.
ਆਪਣੇ ਬਹਾਦਰ ਵਸਣੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਪਿੱਠੇ ਪਰ ਪੈ ਗਏ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖਾਇਆ।
ਹੀ ਦਿਲ ਤੋਂ ਵਸਾ ਕੇ ਰੱਖਿਓ। ਆਂਧਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦਾ ਜੰਗਲ ਹੈ ਕਾਜ ਕਜਲੀ ਵਣ ਜੰਗਲ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਆ। ਸਵਾ ਅੱਠਵਾਂ ਸਾਲ ਹੈ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਦੌਰੇ ਦਾ, ਪਹਿਲੀ ਉਦਾਸੀ ਦਾ। ਸਤੰਬਰ 1508 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ 1515 ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਕਣੀ ਆਈ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਦੌਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀ ਚੰਦ ਨੂੰ, ਸੱਜਣ ਨੂੰ, ਭਾਈ ਸੱਜਣ ਤੁਲੰਬੇ ਵਾਲਾ, ਠੱਗ ਨਹੀਂ ਆਓ, ਕੌਮ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਕਥਾਵਾਚਕ ਹੈ, ਕੌਮ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜੀ। ਠੱਗ ਅਸੀਂ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਦਾ ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਦੀ ਸਾਖੀ ਸੁਣਾ ਦਿਓ, ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਠੱਗ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਹੋਣਗੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਚਾਹ ਚੱਲਿਆ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੀਰ ਜੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਲਾਣਾ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਚਿੱਟੇ ਕੁੜਤੇ ਪਜਾਮੇ ਵੱਧ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਰੰਗਦਾਰ ਘੱਟ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਰੰਗਦਾਰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਪਤਾ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਕੋਈ ਦੋਰਾਵਾ ਨਹੀਂ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੇ, ਸਕੈਨ ਦੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਬੜੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ, MRI ਆ ਗਈ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਆ ਨਾ MRI ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਨਾੜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਕੱਲੀ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਨਾੜੀ ਚ ਖੂਨ ਕਿੰਨੇ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ। ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਆ ਰਹੀ ਆ ਸਕੈਨ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 50 ਲੱਖ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਅਮਰੀਕਾ ਚ ਬਣ ਗਈ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਦੀ ਸਕੈਨ ਆ ਗਈ ਵੀ ਦਿਮਾਗ ਦੀ ਨਾੜ ਦੀ ਕੱਲੀ ਨਾੜ ਚ ਕਿੰਨਾ ਖੂਨ ਚੱਲਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਤੂੰ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸਕੈਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਘਰੇ ਲੱਗੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਲੱਗੀ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਬੰਦਾ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚ ਘੱਟਾ ਲੱਖਾਂ ਵਾਰ ਪਾ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਰਤੂਤ ਜਾਣਦੇ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੈ ਕੀ ਆ। ਤਾਂਹੀਓ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਕਰਤੂਤ ਪਸ਼ੂ ਕੀ ਮਾਨਸ ਜਾਤ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰਾ, ਕਰੈ ਦਿਨ ਰਾਤ ਜਦੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਕੁੱਤਾ ਭੌਂਕਦਾ ਕਸੂਰ ਆ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ। ਜਦੀ ਆਹ ਸਕੈਨ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਕਿਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਘਰੇ ਆ, ਸਕੈਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀ ਸਾਰੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸਕੈਨਰ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ ਆ, ਪਤਾ ਸੀ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨਰਮ ਨੁਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਗਰਮ ਸੀ ਪੂਰੇ। ਐਵੇਂ ਅਫਵਾਹ ਫੈਲਾਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਗੈਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਜਾਓਗੇ, ਉੱਥੇ ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ ਨਰਮ ਸੀ, ਆਖੇ ਦਸਵਾਂ ਬਾਬਾ ਨਰਮ ਸੀ, ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ ਨਰਮ ਨੁਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ, ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਗਰਮ ਹੈ, ਚੌਥਾ ਪ੍ਰੇਮ ਖੋਲਣਗਾ, ਸਿਰ ਤੱਕ ਤਲੀ ਗਲੀ ਮੇਰੀ, ਇੱਕ ਮਾਰਗ ਪੈਰ ਧਰੀਜਾ, ਸਿਰ ਦੀਜਾ ਕਾਣਨਾ ਕੀਜਾ, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਬਚਨ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ ਤਾਂ ਸੱਜਣ ਨੂੰ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ ਟੁੱਟ ਕੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਣਿਆ ਸੰਤ ਫਿਰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਗਲੇ ਵੱਢਦਾ, ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੈਨੂੰ। ਪਹਿਲਾ ਬਾਬਾ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਗਰਮ ਸੀ, ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਕਹਿ ਕੇ ਦਿਖਾਓ ਪਿੰਡ 'ਚ, ਜੇ ਥਾਣੇ 'ਚ ਨਾ ਸਟਾਇਆ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਮਰਜ ਭਾਰਤ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਾਬਰ, ਬਾਬਰ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚੱਖਾ ਕਰ ਕੇ ਪੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਛੋਲਾ ਆਹ ਖੜਾ ਮਾਤਾ ਤ੍ਰਿਪਤਾ ਤੇ ਮਹਿਤਾ ਕਲਿਆਣ ਦਾਸ ਦੇ ਨੈਣਾ ਦਾ ਨੂਰ, ਰਾਜੇ ਸ਼ੀ ਮੁਕੱਦਮ ਕੁੱਤੇ ਚਾਏ ਜਗਾਏ ਨਾ ਬੈਠੋ ਸੁੱਤੇ, ਬਾਬਰ ਕੁੱਤਾ ਤੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕੁੱਤਾ। ਬਾਬਰ ਬਾਣੀ ਫਿਰ ਗਈ, ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਟੀ ਕਹੇ ਤੇਰੇ ਰਾਜ ਬਾਬਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣਿਆਂ ਦਾ ਆ ਕੱਲ ਨਕੋਦਰ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਪਿੰਡ 'ਚ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਰਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋ ਗਈ, ਪੂਰੀ 130 ਵਾਰ ਹੋ ਗਈ ਬੇਅਦਬੀ, 130 ਵਾਰ। ਕੈਮਰਾ ਚੱਲਦਾ, ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਬੋਲ ਚੱਲਿਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬਣੀ ਪਈ ਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਬੋਲ ਚੱਲਿਆ। ਅਣਪਛਾਤੀ ਪੁਲਿਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉੱਥੇ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੰਨੀ ਸੀ ਨਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਇੱਕ ADGP, 3 IG, 10 ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ SSP, 4000 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ, 1500 ਅਫੀਸਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਰਗਾੜੀ ਕਰਨ ਰੱਖਿਆ, ਇੱਕ ADGP, 3 IG, 10 ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ SSP, 4000 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ, 1500 ਅਫੀਸਰ, ਟਾਡਾ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਸਿੱਖਾ ਵਾਸਤੇ, ਕੋਟਾ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਸਿੱਖਾ ਵਾਸਤੇ, ਯਾਸਾ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਸਿੱਖਾ ਵਾਸਤੇ, ਜਦੋਂ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪੰਡ ਹੋ ਗਈ ਫਾਂਸੀਆਂ ਦੀ ਸਿੱਖਾ ਵਾਸਤੇ। ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਨਾ ਚੌਸੀ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲੇ ਤੇ ਨਾ ਬਰਗਾੜੀ ਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਨਾ ਲੈ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲਾ, ਚੰਦੂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਚੰਦੂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਕੁੜੀ ਚੰਦੂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ, ਸ਼ਾਸ਼ਨ ਵੇਗ ਤੇ ਬਾਸ਼ਨ ਵੇਗ, ਆਪ ਲੱਭੇ ਆਪ ਮਾਰੇ, ਜਲਾਲੂਦੀਨ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਸੁੱਚਾਨੰਦ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਉਸਮਾਨ ਖਾਨ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਈਆ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ, ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਫੁੱਬੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ, ਭਈਆ ਜਾ ਕੇ ਥਾਣੇ 'ਚ ਆਪ ਲੱਭਿਆ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਇੱਥੇ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲੂਆ ਹੋਣਾ ਨੇ ਗੁਰਦਾਰ ਆਪ ਲੱਭੇ ਆਪ ਮਾਰੇ, ਬੀਬੀ ਇੰਦਰਾ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਆਪ ਲੱਭੀ ਆਪ ਮਾਰਿਆ, ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਸਤਵੰਤ ਸਿੱਖੋ ਸੁੱਖੇ ਤੇ ਜਿੱਤੇ ਨੇ,
राजस्थान वाला जिन्हें गुरु ग्रंथ साहब की बेदबी की ना सिंह फट गए पोरे च पा के थाने च लै गए अक वड्डी पिंड वाली बीबी सिखा ने आप लगी आप मारी मैं गुरु घर का ढाडिया से सच कह दी अपने गुरु से विश्वास करके कहना इन गल बेदबी का इंसाफ दे भावे ना दे जेड़े बच गए सिखा ने आप ही लपड़िया आप ही ठोकरिया शाह मोहम्मद गल तो सोई होनी शाह मोहम्मद गल तो सोई होनी जेड़ी करेगा खालसा फिर देखा कि जज आता चढ़ के वकील असी नहीं छड़ते असी तो अज तक पाइया भाजिया दुनिया के उत्ते मोड़ते आए हैं आता फिर बेनती हुई सी करके विशा कल पहुंचे जरूर बरगाड़ी के बेहतर रैलिया च बड़ा पहुंचते हैं उठी लैके आने लगे टका के विशा काजलीबाग जंगल के बिच इनू भाई मरदाना जी भील जाति के जेडे लोग है उन्हें फड़ लिया बस जब फड़ लिया ना भील जाति के लोगों फड़न तो बाद इन्हों भील जातियां का सरदार है कौडा जिन्हों तुम आम सुनया कौडा राक्षस वो साढ़े तस्वीर वाला तस्वीर बनाते वे बड़े बड़े सिंह बड़े बड़े दंत वे बड़े बड़े नौ वो आम बंदा सी बिरती राक्षसाली बन गई सी बंदा आम सी बिरती राक्षसाली बन गई वैसे जिडे बड़े नौ ढोडे ने दिखाया उस तो बाद सिखा के पुत सिखा दिया धीं रख दिया उन्होंने जिडे बड़े तस्वीर के कौडे रा भाई कौडे ने दिखाए ना नौ वो तो बद नौ और यह मत पता की विष्णु जी का चौबीवां अवतार होया दत्तात्रेय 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 का माथा नाखून नहीं कटने नौ नहीं कटने विष्णु जी ने चौबी अवतारा चो दत्तात्रेय ने कही गल भी जिन्हें मेरा मत अपना उन्हें नौ नहीं कटना किडे दत्तात्रेय खुश होता होगा ना जो गुरु ग्रंथ साहब मुड़ज मुड़े सिखा की बच्ची मत्था टेकती होगी नाले कहती होगी भी तुम्हें छाठ कोई अवर ना प्याऊ जो बचाओ सो तुम ते पाओ के नाले अड्डे नौ बताई उड़ के दत्तात्रेय कि खुश होगा भी अपने गुरु ने धोखा देनी है आओ गुरुदाना कितने बल बख्शे और वैसे एक गल हो रहा है शायर के बचना वो जे आदिवासी लोग सन यूट्यूब अज भी कट के देखो वो अपने धर्म पत्तिया के ढक लेंगे पर एक शायर ने सभ्यता के उपर कटाक्ष किया जे अज कहते सभ्यता च नखार हो गया सभ्याचार के वाधा हो गया वो एक गल कहते हैं कि कहते साडे नालों आदि वासी चंगे जेड़े तन नाल पत्तियां नूं ढकी जांदे तुसी कहंदे सभ्यता दे विच निखार आया कपड़े पत्तियां नालों भी घटी जांदे तुसी कहंदे सभ्यता दे विच निखार आया कपड़े पत्तियां नालों भी घटी जांदे ते कारा हो गया रात 12 बजे कल पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाले दा पंजाब दीआं धीआं ने पंजाब दीआं लड़कियां ने गेट भन्नता कहदा नहीं भी सानू 24 घंटे होस्टल दे विच आउण दी मंजूरी दित्ती जावे हले तां मंजूरी मंगदियां ने मैं कहण तो गुरेल कोई नहीं करना वह भी दिन दूर नहीं जिदन टली होकर पहुंचा कर गया होस्टल च जिदन टली होकर पहुंच गया बचा लो हुण जे पंजाब दी धी भी बचाउणी है बस इहनू फड़ के बन लिया मुड़के भाई कौडा अपना दातर तिखा करता ते एदियां अखां च देखता कहिंदा तैनू डर नहीं लगता तू मुस्कराई जांदा सामने तेरी मौत खड़ी है सामने असीं तैनू वड्ढणा है वड्ढ के रिन के तैनू खाणा है ते भाई मरदाना जी मुस्करा के कहिंदे कहिंदे मेरा तां ना ही मरदाना है गुरु ग्रंथ साहिब मर्द पंगती आउंदी है जाको मेहर मेहरबाना सोई मर्द मर्द मरदाना ओह मरदाना जिहदे उत्ते ओह मेहर करदे ते गुरु नानक दे मर सारे नूं मरदाने बनाउणा है मरदाने का अर्थ सूरमा कहते मेरा तो गुरु ने ना ही रखा मरदा ना जेड़ा मरदा नहीं कह लगे तू दातर तिखा कर आ तेरे झोले दे विच की है कह लगे झोले दे विच जो चीज है ना तू अपना दातर तिखा कर ला जो झोले दे विचों आ चीज निकली है तेरे दातर जाने जेड़े पट्ठिया ते चढ़े कराए वो ठंडे हो जाने बस इन्हें दातर तिखा शुरू करना किया उधरों सतनाम का जाप जपना शुरू किया रब के गुण ध्यौड़े शुरू किए गुरु नानक देव महाराज सच्चे पातशाह महाराज पहुंचे मुड़ के जो देखा ना एक बार दर्शन देखते ही सुंद की ना सुंद रही बुद्ध की ना बुद्ध रही मत में ना मत है कौडे दे हथों हथियार गया मुड़ के सतगुरु गुरु नानक देव महाराज सच्चे पातशाह कह लगे साडे भाई मरदाना जी नूं खोल खलाया गया उस तो बाद बोझे च वह झोले के बिचों निकली है झोले के बिचों निकली है रबाब जिहदे बारे करतार सिंह बलगण एक गल कहता कहता डोग टोटा लकड़ी का कोई उहदे नारा ला बैठा मेरा भोला भाला नानक जी बस उसे नूं साज बना बैठा कोई रागी उहनूं चाहुंदा ना कोई बजंतरी उहनूं बजाउंदा ना गुरु नानक बल्ले तक्को जी गल नालों इहनूं लाउंदा ना ए रबाब नहीं ए साज नहीं जो किसे तरखान बनाई है ऐ दुनिया
464 महीने 16630 दिन दरबार बजाई भाई मरदाना जी ने गुरु नानक देव मर दे रात दर्द भाई मरदाना जी मुस्कुरा के कह लगे सुन कौटे मेरे ते बार करना फिरता सी ना आ तक हुण बार मैं कर लग्या रबाब दिया सुरां दे उत्ते हाथ लाया उधरों गुरु नानक देव मर च शब्द उचारण किया किवें इहदी आत्मा नूं अंदरों डुबण लग्या सुणो सतगुरु नानक बोले सतगुरु नानक बोले दिल विच सांझ कर हर तू दिल विच सांझ कर हर तू एकी गगन मावे इको शब्द जो सुनिया है भाई कोडा जी का जीवन बदल गया वो जड़िया तस्वीर बनाई हुई काल्पनिक है आओ शब्द गुरु गुरु ग्रंथ साहब महाराज सच्चे पातशाह दे नाल जुड़ना करिए तस्वीर तो हट के असल तस्वीर जपजी साहब है ओनू कितने वेख लीए सुखमणी साहब के जाप रज के कराने मुबारक है जपजी साहब का भी जाप कराया करो सिद्ध गोष्ठ का भी कदे घर पाठ कराओ जी दिया तिहत्तर
ਪੁੱਤਰ ਪੌੜੀਆਂ ਜੀ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ। ਆਓ ਕਦੇ ਸੰਕਲਪ ਬਣਾਈਏ 550 ਸਾਲ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਸਿੱਧ ਗੋਸ਼ਟ ਬਾਣੀ ਦਾ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਪ ਕਰਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਔਰ ਸਿੱਧ ਗੋਸ਼ਟ ਬਾਣੀ ਦੀ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਕਰਵਾਈਏ ਅਰਥਾਂ ਸਮੇਤ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਬੀਜ ਪੁੱਗਰ ਸਕੇ। ਆਓ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਥ ਦੀ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਣਦੇ ਰਹੀਦਾ ਜਿਹੜੇ ਅਜੋਕੇ ਵਿਦਵਾਨ ਨੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਣੀਆ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਗਰਾਓ ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਭੁੱਲਾ ਚੁੱਕਾ ਦੀ ਖਿਮਾ ਰਾਗੀ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੀਰ ਜੀ ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਸਮੂਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਮੰਗਲ ਸਿੰਘ ਵੀਰ ਜੀ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਨੇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਪੇਜ ਚੱਲਦੇ ਇਨਫੋ ਸਿੱਖ ਤੇ ਕੌਮੀ ਸੋਚ ਪੇਜ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਇੰਨੀ ਕੁ ਬੇਨਤੀ ਕਰਿਓ ਪਰਿਵਾਰ ਇਹ ਜੋ ਜੱਥਾ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਢਾਡੀ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡ ਮਾਲੇਵਾਲ ਢਾਡੀ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਣਮਾ ਤਹਿਸੀਲ ਮਾਛੀਵਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸਰੰਗੀ ਮਾਸਟਰ ਗੁਰਸੇਵਕ ਸਿੰਘ ਤਰੀਕੇ ਤੇ ਦਾਸ ਰੁੱਤੇ ਫਿਰਦੇ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛਦਾ ਹਮ ਅਵਗੁਣ ਭਰੇ ਇਹ ਗੁਣ ਨਾਹੀ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਲੁਧਿਆਣਾ ਉਸਤਾਦ ਗਿਆਨੀ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੜਿਆਲਾ ਇੰਨੀ ਕੁ ਬੇਨਤੀ ਕਰੋ ਪ੍ਰਵਾਨ ਬਲਾਉ ਫਤਿਹ ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।